Hi guys, welcome back to my channel. Today in this video, I am gonna show you how to clean and lubricate your motorcycle chain properly in your home. तो हमें यहाँ पे कुछ बेसिक चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगा, जैसे कि ये केरोसिन। तो ये आपको मार्केट में मिल जाएगा 40 से 50 रुपये लीटर। ये तो हर किसी के घर में ही मिल जाएगा। लॉकडाउन के सिचुएशन में बाहर निकलने की भी ज़रूरत नहीं है। 2 यूज़ किया हुआ ब्रश जो ख़राब पहले से ही हो चुका है। ये मैं ले रहा हूँ यहाँ पे 90 गियर ऑयल। मैं कोई मोबाइल यूज़ यहाँ पे नहीं करूँगा, क्योंकि गियर ऑयल जो होता है ये आप अगर चेन पे ये ल्यूब करेंगे तो ये ज़्यादा टाइम तक लास्टिंग रहता है, ठीक है। और ये एक कपड़ा मैं लूँगा चेन क्लीन करने के बाद उसको पोंछने के लिए। तो ज़्यादा टाइम बिना वेस्ट किए अभी लगभग वीडियो शुरू करते हैं, चलिए। तो एज यू कैन सी चेन यहाँ पे मेरा बहुत ज़्यादा गंदा हो चुका है। लगभग मैंने 1200 किलोमीटर पहले इसको ल्यूब किया था, सॉरी क्लीन करके ल्यूब किया था जब मैंने सर्विसिंग करवाया था। उसके बाद से ऐसे ही चल रहा है। तो चलिए इसको मैं साफ़ करूँगा। साफ़ करने के बाद मैं आपको एक शॉट दे दूँगा, वो आप देख पाएंगे कैसे साफ़ करूँ। तो यहाँ पे जस्ट वही ब्रश लेके तो इस चेन के ऊपर अच्छे से देना है कि ऑयल इस पर आप ज़्यादा करके लीजिएगा। पूरा चेन को अच्छे से भिगो लीजिएगा ताकि जो डर्ट और पार्टिकल्स है वो अच्छे से भीग जाए और नरम हो जाए, ताकि उसके बाद जब आप ब्रश देके घिसेंगे तो आसानी से वो उठ जाएगा। तो गाड़ी को न्यूट्रल पे देके अपना पीछे का जो व्हील है उसको थोड़ा थोड़ा घुमाइए और चेन के ऊपर अच्छे से ऑयल को देते रहिए। तो अच्छे से चेन को भिगाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और इसके बाद मैंने यहाँ पे ये कवर दे दिया है घिसने के टाइम, ताकि मेरे पीछे के व्हील पे जो है ये चेन का गंदगी जो है ना लगे। तो अभी मैं आपको यहाँ पे एक और शॉर्टकट बताऊंगा। जैसे कि आपने देखा मैंने गाड़ी को जो है फर्स्ट गियर में कर दिया है और डबल स्टैंड पे किया है, तो पहिया जो है घूम रहा है अपने आप ही। तो अभी जो है वही ऑयल में ब्रश को अच्छे से भिगो के उसको चेन के तरफ बस ऐसे ही उसको देखे रखिए। तो देखिए पहिया तो घूम रहा है, तो उसके वजह से चेन भी घूम रहा है। तो अपने आप जो घिसने का जो काम है वो अपने आप ही ये कर रहा है। तो इससे जो है आपका काम जो है काफ़ी हद तक आसान भी हो जाएगा और चेन भी अच्छी तरीके से साफ हो जाएगा। अभी मैं आपको एक और चीज़ बताने वाला हूँ। ये आपका अगर फ्रंट सॉकेट वाला ये कवर अगर आप खोल सकते हैं यहाँ पे, तो इसके अंदर भी बहुत सारा धूल मिट्टी जो है जमा होता रहता है। मेरे पास तो अभी कोई टूल है नहीं खोलने के लिए, तो अगर आप लोगों के पास है तो वो भी खोल के साफ कर लीजिएगा, उससे भी बहुत बढ़िया साफ होता है ये। तो क्लीन करने का ये आखिरी स्टेप है। ये जो सूखा कपड़ा मैंने लिया है, तो ये सूखा कपड़ा लेके जो आपने अभी तक जो चेन के ऊपर ऑयल देके जो ब्रश से जो आपको इसने रब किया है, तो वही चीज़ जो है अभी ये सूखा कपड़ा लेके अच्छे से इसको साफ कर लेना है, ताकि जो जो डस्ट पार्टिकल जो जो चेन पे है आपका वो सारा इस सूखे कपड़े में आ जाए और चेन आपका एकदम नीट एंड क्लीन हो जाए। उसके बाद हम इसके ऊपर ऑयल देंगे लुब्रिकेशन के लिए। So it's time for lubrication. As you can see,
चेन का जो बाहर वाला सॉकेट हिस्सा है वहाँ पे मैं ऑयल को दे रहा हूँ, एकदम मिडिल में नहीं दे रहा हूँ। वही दो जगह पे आपको देना है, एक बार बाहर की तरफ और एज यू कैन सी मैं एक बार अंदर की तरफ दे रहा हूँ, क्योंकि वही पे जो है चेन का मूवमेंट होता है, वही पे जो है बेयरिंग रहता है। तो इसी तरह से आपको चेन के दोनों साइड पे ऑयल देना है, बहुत ज़्यादा ऑयल नहीं देना है। गाइस वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। बहुत